إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فبصرك اليوم حديد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال الله جل شأنه في موضع آخر فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم محترم اور معزز دینی اور ملی بھائیو بزرگوں نوجوان دوستو ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے اور انسان اس زندگی میں ایک مومن ایک مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے اور اللہ رب العزت کی مرضی رضا جوئی اور اس کا تقرب حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے یہ بات بھی سبھی کو معلوم ہے کہ عبادات کے انجام دینے میں ہم اور آپ آزاد نہیں ہیں جس طرح سے چاہیں اس طرح سے عبادت انجام دیں یہ شریعت اسلامیہ میں کوئی معنی نہیں رکھتا ہے بلکہ ہر عبادت چاہے وہ توحید ہو نماز ہو زکوٰۃ ہو روزہ ہو حج ہو حتیٰ کی تلاوت کلام پاک ذکر اور اذکار تسبیح و تحلیل کوئی بھی عبادت ہو اللہ تعالیٰ نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کے حدود اس کے قیود اس کے اصول اس کے ضوابط بیان فرمائے ہیں اب انسان کی زندگی میں ایک حالت ایسی آتی ہے جس کو ہم مجبوری کی حالت کہہ سکتے ہیں اضطراری حالت کہا جا سکتا ہے یعنی جس میں انسان اللہ تبارک و تعالی کی عبادت نارمل طریقے سے نہیں کر سکتا ہے چونکہ نارمل طریقے سے عبادت کرنے والوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے اسی لیے عام جو شرعی نصوص ہیں اور عام جو دلائل ہیں وہ نارمل طریقے سے عبادت کرنے والوں کے لیے ہیں مگر مجبوری کی حالت میں اضطراری کی حالت میں اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیثوں میں خصوصی احکامات بیان فرمائے ہیں ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ میرے بھائیو ہم ان اصول اور ضوابط کو جانیں ان قواعد کو جانیں ان تفصیلات کو جانیں کہ جن کے ذریعے سے انسان اس نتیجے تک پہنچ سکے کہ ہمیں نارمل حالات جب نہ ہو کوئی بیماری کی حالت ہو کوئی مجبوری کی حالت ہو کوئی اضطراری حالت ہو تو ہمیں کیسے عبادت انجام دینی چاہیے آپ صحت مند تندرست ہیں آپ آتے ہیں مسجد میں نماز پڑھتے ہیں جماعت کے ساتھ الحمدللہ نماز کی پابندی کر رہے ہیں مگر طبیعت خراب ہو گئی اب مسجد میں نہیں آ سکتے تو کیا آپ نماز نہیں پڑھنی ہے کیا آپ نماز کی فضیلت ختم ہو گئی یا آپ صحت تندرستی کی حالت میں ہیں کھڑے ہو کر نماز پڑھتے ہیں صحت
अब साथ नहीं दे रही है, सेहत खराब हो गई, आप खड़े नहीं हो सकते, तो क्या आप नमाज नहीं पढ़ेंगे? अब ये नॉर्मल हालात से हालात बदल गए, अब आप मजबूरी की हालत में आ गए। तो उन उसूल और जवाबित को जानना जरूरी है कि जिनके जरिए हम मजबूरी और इस्तेरारी की हालत में इबादत की कैफियत और तफसीलात को मालूम कर सके। अहले इल्म ने बड़ी तफसील के ताल्लुक, बड़ी तफसील के साथ इन चीजों को बयान किया है, और इन उसूल और जवाबित को जब हम जानेंगे मेरे भाइयों, तो इन उसूल और जवाबित के जानने से हम गैर शरई नजरियात और तसव्वुरात से महफूज रहेंगे। जैसे मिसाल के तौर पर आपको नहीं इल्म है, अब एक आदमी बीमार हो गया, तब किसी ने कह दिया बीमार हो गए तब क्या नमाज पढ़ना, आपने भी यही सोच लिया, तो ये आपका तसव्वुर जो है और ये जो आपका नजरिया है ये गैर शरई, ये गैर शरई। हम यहां पर इस मुल्क में रहते हैं, बड़े मसाइल हैं, बड़े परेशानियां हैं, तो सूद लेने देने में कोई हर्ज की बात नहीं, आपने भी उसको सही कर लिया, ये आपका जो तसव्वुर है नजरिया है गलत है। क्यों? आपने उसूल और ज़ाब्ते को जाना ही नहीं मेरे भाइयों। क्या आप अपने इस दीन को नाकिस समझते हैं? क्या आप इस अपने दीन में कोई कमी महसूस करते हैं जिसके बारे में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया मा फरतना फिल किताब मिन शय, हमने इस किताब में कोई कमी नहीं छोड़ी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हदीसों में बयान फरमाया, आज ये जो कोरोना के हालात हैं, हमारे बहुत सारे बाज अहबाब घरों में बैठ कर गए, मस्जिदों में नमाज पढ़ने नहीं आते। जो हमारे अहबाब 60 साल के ऊपर हैं उनकी बात अलग है, हुकूमत की गाइडलाइंस, वो एक अलग मसला, लेकिन जो 40 20 25 30 35 साल के हैं, वो इस डर से कि कोरोना की बीमारी है हम मस्जिद में नहीं जाएंगे। क्या कौन से उसूल और ज़ाब्ते के तहत ये है, और क्या इसकी इजाजत अहले इल्म ने दी है मेरे भाई? तो कहने का मतलब, जो तंगी परेशानी बीमारी मुसीबतों और नॉर्मल हालात के अलावा जो हालत होती है, अल्लाह का करम एहसान है, हमारा ये दीन नाकिस नहीं है, बड़ी तफसील के साथ मसाइल को बयान किया गया है। तो जब आप इनको जानेंगे तो आप गैर सही तसव्वुरात से महफूज रहेंगे, गलती से मुखालफत से महफूज रहेंगे, और जाहिर सी बात है गैर शरई नजरिया रखने से भी गुनाह मिलता है इंसान को, भले अमल ना करे। अगर कोई शख्स ये सोचता है कि इस मुल्क में हम सूद ले दे सकते हैं, गरचे वो नहीं लेता है, ये गुनहगार है। क्यों गुनहगार है भाई? इसने ना लिया है सूद ना दिया है, इसलिए कि यह सोच रखता है कि सूद लेना और देना जायज है इस मुल्क में। इस सोच पर उसको अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है गुनाह देगा। इसी तरीके से एक मोमिन जब किसी भी मसला में शरई ज़ाब्तों को उसूल ज़ाब्तों को मानता है, तो इफरात और तफरीत यानी जो है क्या नाम है, किसी तरीके से उसमें गैर इत्तेदाल नहीं होगा, उससे पाक सिराते मुस्तकीम पर कायम रखता है और मसले का सबसे बेहतर हल पेश करता है। क्योंकि सबको मालूम है कि किसी भी मसले के ताल्लुक से जो सबसे बेहतरीन हल है वो शरई हल है। ये कोरोना के जो हालात हैं, WHO की गाइडलाइंस हो या कि हुकूमत की गाइडलाइंस हो, दुनिया के किसी कोने की गाइडलाइंस हो, किसी जहां की गाइडलाइंस हो, शरई गाइडलाइंस से बेहतर कोई गाइडलाइंस आज तक नहीं आई है। इस हालत के लिए आप ये भी जानिए मेरे भाई, सबसे बेहतरीन निजाम और सबसे बेहतरीन रहनुमाई, सबसे बेहतरीन गाइडलाइंस हमारी शरीयत में है। इसलिए उसूल और जाब्ते को जानने से आदमी जो है क्या नाम है, इफरात तफरीत से पार रहता है। और बहुत बड़ी बात कि उसूल और जाब्ते को जब जानता है तो आदमी हक बयान करता है, और जब हक कहता है तो वो बच जाता है एक बहुत बड़े जुर्म से। क्या जुर्म से? जैसे आपने कहा कि इस मुल्क में रहने वाले के लिए सूद खाना जायज है, लेना देना जायज है, ये आपने अपने दिल से नहीं कहे हैं, ये जानते हो क्या कह रहे हो आप ये कह रहे हो कि अल्लाह तबारक तआला ने इस मुल्क में रहने वालों को सूद लेने और देने को जायज करार दिया है। यानी ये मसला बयान कर रहे हैं अल्लाह की तरफ से, गोया कि आप अल्लाह पर झूठ बांध रहे हो, आप अल्लाह पर इल्जाम लगा रहे हो, आप अल्लाह पर तोहमत लगा रहे हो। इसीलिए आपको बताया गया इससे पहले भी कि इब्न कय्यिम रहमहुल्लाह ने किताब लिखी जिसमें जिसका नाम क्या रखा उन्होंने, इलामुल मुअक्किन अन रब्बिल आलमीन, उन लोगों को होशियार करना, उन लोगों को खबरदार करना, उन लोगों को मुतनब्बह करना, उन लोगों को चौकन्ना करना जो अल्लाह की तरफ से सिग्नेचर करते हैं, अल्लाह की तरफ से सिग्नेचर करते हैं। कौन अल्लाह की तरफ से सिग्नेचर करता है? उलमा अहले इल्म जो फतवा देते हैं, फतवे के नीचे सिग्नेचर करते हैं, यह सिग्नेचर उनकी तरफ से नहीं होती है, यह सिग्नेचर अल्लाह की तरफ से होते हैं होती है। गोया की आलिम यह कह रहा है
یہ جو میں مسئلہ بیان کر رہا ہوں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے۔ کتنی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے۔ آئیے کچھ اصول اور ضابطے کو ہم جانے میرے بھائیوں، جو پریشانی، تنگی، استراری، مجبوری حالت میں ہمیں اپنانا چاہیے۔ سب سے پہلا اصول اور ضابطہ یہ ہے اللہ کے بندو کہ جب آپ کے سامنے کوئی پریشانی آئے، کوئی مصیبت آئے، کوئی تنگی آئے، کوئی مجبوری کی کیفیت آئے، تو سب سے پہلے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھیے۔ یہ مصیبت نارمل حالت سے ہٹ کر جو حالتیں ہوتی ہیں مصیبت ہوتی ہیں۔ آپ بیمار ہو گئے، گورنمنٹ کی طرف سے کوئی قانون آ گیا، کوئی حکم آ گیا، کوئی آرڈر آ گیا، کسی آسمانی آفت اور حادثے کا آپ شکار ہو گئے، میرے بھائی سب سے پہلے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھیے۔ میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی کہا ہے، عام طور سے لوگ یہ سمجھتے کہ جب کوئی مر جائے تو انا للہ پڑھنا ہے۔ نہیں میرے بھائیو، جب کوئی مصیبت آئے تو انا للہ پڑھنا ہے۔ آپ کے دکان کو خسارہ ہو گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھیے۔ آپ کو ڈاکٹر نے ڈائگنوز کیا اور بتایا کہ آپ کو فلاں بیماری ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھیے۔ تو جب بھی کوئی پریشانی، مصیبت، تکلیف اور مسئلہ آئے تو آپ انا للہ پڑھیے اور صبر کیجئے۔ اللہ رب العزت کی طرف سے جو آپ کو مقدر تھا اس پر صبر کیجئے، کیونکہ جو بھی ہم کو پہنچتا ہے یہ کس کی طرف سے ہوتا ہے؟ اللہ کی طرف سے، اور یہ ہمارے لیے خیر ہوتا ہے، اس تفصیل میں جانا نہیں چاہتے ہیں۔ دوسرا ضابطہ یہ ہے کہ آپ جب پریشانی میں آئے، مصیبت میں آئے، تو اس بات کی کوشش کریں کہ جہاں تک ہو سکے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت، ہم اللہ تعالیٰ کی فرما برداری ویسے ہی کرتے رہیں گے جیسے پہلے کرتے تھے۔ ہٹ سے آدمی، میں تو تعجب کرتا ہوں ہمارے بعض احباب کو کہ ہمارے بھائی کا ہاتھ فریکچر ہو گیا، اللہ صحت اور تندرستی کے ساتھ رکھے، ہمارا بھائی کرسی پر بیٹھ کے نماز پڑھ رہا ہے۔ کیا پریشانی ہے آپ کو؟ آپ کو اگر تکلیف ہے، پریشانی ہے، نیچے بیٹھ کر کے نماز پڑھیے۔ کرسی پر بیٹھ کر کیوں نماز پڑھتے ہیں؟ کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنا اس کے لیے جائز ہے جو نیچے نہیں بیٹھ سکتا ہے۔ میرے بھائیو، بہت اہم مسئلہ ہے اور بہت گمبھیر مسئلہ ہے اللہ کے بندو، کہ انسان کو اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ فوراً مجبوری کی طرف منتقل نہ ہو، فوراً جو ہے کیا نام ہے اضطرار کی طرف منتقل نہ ہو، جہاں تک ہو سکے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرح ان کی نارمل عبادت کرنے کی کوشش کرے۔ میں نماز پڑھتا ہوں، کوئی آدمی ہے نماز پڑھتا ہے، وہ رکوع کرتا ہے، سجدے کرتا ہے، قیام کرتا ہے، اس کو تھوڑی تکلیف ہوتی ہے لیکن الحمدللہ کرتا ہے۔ فوراً نہیں منتقل ہو جانا چاہیے، آرام پسند نہیں ہونا چاہیے، کسی چیز کو میرے بھائیوں ہیلا نہیں بنانا چاہیے۔ اللہ کے بندو یاد رکھو، تھوڑے سے مسئلے کے لیے آپ کی نماز باطل ہو سکتی ہے، اور اگر مسئلہ واقعی شریعت کے اصول کی بنیاد پر ہے تو آپ کی نماز پر آپ کو ثواب ملے گا۔ آپ کو معلوم ہے قیام نماز کے لیے رکن ہے، کھڑے ہونا فرض نماز میں رکن ہے۔ اگر کوئی شخص کھڑے ہونے کی طاقت رکھتا ہے اور بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے، اس کی نماز باطل ہے، اس کی نماز باطل ہے، اس کی نماز باطل ہے۔ میرے بھائی، آپ کی عمر کتنی ہے اس سے مطلب نہیں ہے، آپ کام کتنا کرتے ہیں اس سے مطلب نہیں، آپ تھکے کتنے ہوئے ہیں اس سے مطلب نہیں۔ میرے بھائیوں، قیام فرض ہے نماز کے لیے، نماز باطل ہے اس کے بغیر، لیکن اگر حقیقت میں آپ کے پاس مجبوری ہے اور آپ کھڑے نہیں ہو سکتے ہو اور آپ بیٹھ کر نماز پڑھتے ہو، تو سبحان اللہ، آپ بیٹھ کر نماز پڑھیں گے لیکن ثواب کھڑے ہونے کا ملے گا۔ شریعت کا امتیاز دیکھیے، شریعت کی خوبی دیکھیے اللہ کے بندو۔ تو یہ اس مسئلے کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ تیسرا ضابطہ یہ ہے میرے بھائیو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ میں جب کسی چیز کا حکم دوں تو جتنا ہو سکے اس پر عمل کروں۔ کیا کہا آپ نے؟ جتنا ہو سکے اس پر عمل کروں۔ تھوڑا سا بہانہ ملا، پھر سے مجبوری کی طرف چلے گئے، تھوڑا سا موقع ملا، پھر سے مجبوری کی طرف چلے گئے۔ آپ نے کہا جب میں کوئی کام کا حکم دو، جتنی طاقت ہو، جتنا ہو سکتا ہو، اس پر عمل کر کے رہو۔ جب نہیں عمل کر سکتے ہو تب وہاں پر مجبوری اور اضطراری کی بات آتی ہے۔ تیسرا ضابطہ ہے کہ جب آپ کے لیے کوئی راستہ نہیں بچا سوائے اضطراری اور مجبوری والی نماز پڑھنے کی، مجبوری والی نماز پڑھنے کی، تو ایسی صورت میں شریعت آپ کو اجازت دیتی ہے کہ آپ اضطراری والی نماز کی طرف لوٹ جائیے، چلے جائیے، پڑھ لیجئے۔ یعنی کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر پڑھیے، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کر پڑھیے، مسجد میں نہیں آ سکتے ہیں تو گھر پہ پڑھیے، یہ آپ آ جائیے۔ کوئی اس میں شرم اور حیا کی بات نہیں ہے، اور آپ کو یاد رہنا چاہیے کہ اس میں بھی آپ اللہ رب العزت سے اجر طلب کیجئے، اور آپ جہاں گھر پہ نماز پڑھیں گے
मजबूरी की हालत में जहां बैठ कर नमाज पढ़ेंगे, यह क्या नाम है, मजबूरी की हालत में अल्लाह तबारक ताला आपको पूरा पूरा सवाब मिलेंगे। हमारे बहुत सारे भाई हैं जो बीमार हैं हॉस्पिटलों में, अल्लाह से कुछ फायबेता फरमाए, जुमा में हमारे साथ नहीं। इंशाअल्लाह रब्बुल इज्जत का यह वादा है कुरान और हदीस के मुताबिक कि उनको पूरा पूरा मुकम्मल जुमा का सवाब मिलेगा। वो यहां नहीं है मगर सवाब मिल रहा है उनको मेरे। हमारे बहुत सारे भाई हैं जो मजबूर हैं, महदों में नहीं आ सकते हैं मगर वो पहले जुमा के पाबंद थे, उनको हमारी तरह से मुकम्मल जुमा का सवाब मिलेगा मेरे भाइयों। तो अगर आप वाकई जो है मजबूर हैं तो बिल्कुल मुंतकिल हो जाइए। और चौथा जाप्ता है कि याद रखिए कैसे पढ़ना है इस हालत में नमाज, किस तरह से हमें पढ़नी है, इस पर जरा तहकीक कर लीजिए। जल्दबाजी मत कीजिएगा मेरे भाइयों, जल्दबाजी मत कीजिएगा थोड़े से उसके लिए। मैं आपको एक मिसाल दे दूं मेरे भाइयों कि शरीयत इस्लामिया में अल्लाह ताला ने बगैर वली के निकाह को बातिल करार दिया है। कोई औरत बगैर वली के निकाह करती है वो जिना करती है, जिना करती है, जिना करती है मेरे भाई। अब एक औरत का बाप उसके साथ खैरखा नहीं है, या कह लीजिए वो औरत को ऐसा लगता है कि ये मेरा बाप खैरखा नहीं है, उसने किसी दूसरे को वली बना लिया और उसने हकीकत में शरई कोर्ट से रुजू नहीं किया, हकीकत में मसले को चेक नहीं किया, हकीकत में मसले को क्लियर नहीं किया, उसने जो है किसी और वल को वली बना करके निकाह कर लिया, मगर उसका निकाह बातिल ही है मेरे भाइयों। मेरा एक भाई ये सोचकर कि बैठ करके भी नमाज पढ़ सकते हैं, बगैर मजबूरी के बैठ कर नमाज पढ़ने लगा, उसकी पूरी की पूरी नमाज बातिल है। अगर उसको इल्म नहीं है तो जहालत की बात अलग होती है मेरे भाइयों। इसलिए मसले को सबसे पहले तहकीक कर लो, समझ लो, सोच लो। याद रखो किसी भी हालत में हम किसी भी जहां के गाइडलाइन के हम मोहताज नहीं है मेरे भाइयों, किसी भी गाइडलाइन के हम मोहताज नहीं है। याद रखना हमारे पास शरई गाइडलाइन है। अगर हुकूमत आपको मजबूर करे, हुकूमत आपको कोई कानून दे, उस सिलसिले में क्या करना है हमारी शरीयत बताती है। मोबाइल यूज करना है नहीं करना है हमारी शरीयत बताती है। फेसबुक करना है नहीं करना है, इंस्टाग्राम करना है नहीं करना है, ट्विटर करना है कि नहीं करना है, ये हमारी शरीयत बताती है कि ये जायज है या नाजायज है। आप सोच रहे होंगे ये 1500 साल के बाद आने वाली चीजें इसके बारे में शरीयत कैसे कहती है। यही तो हमारे शरीयत का इम्तियाज है कि कयामत से एक दिन पहले जो चीज वारिद होगी उसके बारे में भी शरीयत बताएगी कि ये हलाल है या हराम है। यही तो इम्तियाज है, यही तो खसूसियत और खूबी है। लिहाजा बहुत ही अहम मसला है कि आप उसको सोच ले। देखिए एक आदमी मजबूर है, परेशान हार है, अल्लाह ने कहा मुर्दा चीज नहीं खा सकते हो, गैरुल्लाह की जो दवा चाहिए उसको नहीं खा सकते हो। लेकिन ये बेचारा एक गया कोई चीज खाने के लिए नहीं, परेशान हाल है, उसकी जान जाने को, अल्लाह ने खा लो मुर्दा, खा लो मुर्दा। फमन इस्तुर्रा गैरा बागिन वला आदिन फला इस्म अलैह, मुर्दा चीज खाना हराम है मगर जान बचाने के लिए आप खा सकते हो, तो जान बचाने के लिए ही खाने को जायज करा दिया। अब अगर कोई आदमी जान बचाने से ज्यादा खाने लगे गुनहगार होगा, या ऐसी हालत नहीं आई फिर भी खाने लगा गुनहगार होगा। इसी की वजाहत जो है अहले इल्म ने किया है भाई गैरा बागिन वला आदिन से, तो ये बहुत अहम चीज है। इसी तरीके से एक अहम कायदा ये भी है कि आप जो मजबूरी की तरफ आए हो ना, तो जो अजीमत वाला वक्त था उसका एहसास है। जैसे आजकल हम लोग नमाज पढ़ते हैं दूर दूर खड़े होते हैं, हुकूमत ने कंपल्सरी किया है, मेरे भाइयों बड़ा दुख, दिल में दुख रहना चाहिए, दिल में दुख रहना चाहिए। ए अल्लाह ये हालत कब बदलेगी, ए रब इस मुसीबत को कब खत्म करेगा। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम को बर्दाश्त नहीं था एक नमाजी दूसरे नमाजी से अलग खड़ा हो जाए। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम तो यह कहते थे कंधा भी मिलाओ, कदम भी मिलाओ और घुटना भी मिलाओ, मोढ़ा भी मिलाओ, चिपका करके चिपक करके खड़े हो जाओ। ये अल्लाह ये मुसीबत तू कब खत्म करेगा, तो खत्म कर दे इस मुसीबत को, ये एहसास होना चाहिए, ये हमारे दिल में दर्द होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हमको छूट मिल गया अब तो हम मस्त हैं, अब तो दूर दूर खड़े होने में ही बड़ा अच्छा मजा आता है, बड़ा अच्छा लगता है, नऊज़ बिल्ला। तो इसका एहसास होना चाहिए। एक आदमी बैठकर नमाज पढ़ता है लेकिन उसके दिल में दर्द है, ए अल्लाह तू मुझे सेहत दे दे मैं खड़े होकर नमाज पढ़ूं, ए अल्लाह तेरे जमीन पर सजदा नहीं कर पाता रब्बुल आलमीन,
मजबूरी है, तू जानता है अल्लाह, तू मुझे ताकत दे दे, तेरे लिए मैं सजदा करूं। ये दर्द होना चाहिए, एहसास होना चाहिए मेरे भाइयों, कभी जमीर नहीं मरना चाहिए, कभी एहसास नहीं मरना चाहिए, कभी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो हमें नेमत दी थी सेहत की, वो मरना नहीं चाहिए, उसको भूलना नहीं चाहिए। ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है मेरे भाइयों। इसी तरीके से जब हम असल की तरफ और असल से मजबूरी की तरफ गए तो हम उस पर अमल तो कर लें, अमल तो कर लें, मगर दिल से उसको कबूल नहीं करना चाहिए, दिल से कबूल नहीं करना चाहिए। अल्लाह ताला ने मिलकर के खड़े होने के लिए कहा है, अल्लाह ने खड़े होकर नमाज पढ़ने के लिए कहा है, अल्लाह ने सज्दे में सात चीजों को टेकने के लिए कहा है, मजबूरी में खर्च तो रहे हैं लेकिन दिल से कबूल नहीं। अल्लाह ने क्या फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, मन कफर बिल्लाहि मिन बादी ईमानिही इल्ला मन उकरिहा वकल्बुहु मुतमईनुन बिल ईमान। जो अल्लाह के साथ कुफ्र करेगा ईमान के बाद, अल्लाह ने कहा हाँ जो मजबूर कर दिया जाए, लेकिन उसका दिल ईमान से मुतमईन है, उसका दिल ईमान से मुतमईन है, उसका दिल वही कदम से कदम मिलाकर खड़े होने वाला, वो उसी के लिए बिल्कुल तड़प रहा है, उसी के लिए हमेशा उसके दिल में एहसास है कि ये मुसीबत कब खत्म होगी, वही खड़े होकर नमाज पढ़ने के लिए परेशान है कि कब खड़े होकर के नमाज अल्लाह रब्बुल इज्जत पढ़ने की ताकत देगा, उसका दिल इस मुसीबत पर मुतमईन नहीं होना चाहिए। अल्लाह ने कहा मन शरह बिलकुफर सदरन फअलैही गदबुन मिन अल्लाह। एक आदमी जा रहा है और कुछ जैसे आजकल शैतानों का लश्कर चलता है ना, आप सुनते रहते होंगे, बहुत सारे लोग इनको नौजवान को पीट, कोई चूड़ी फरोश है उसको पीट दिया, कोई बेचारा सब्जी बेच रहा है उसको पीट दिया, कोई बेचारा बच्ची है उसको पीट दिया, नऊज़ बिल्लाह कोई बच्ची है, इंसानियत कहां तक पहुंची, इन डाकुओं और जालिमों ने उसको ले आकर के उसका रेप कर दिया, जिना कर दिया, ये सब बहुत होता है। कभी आपको कोई मिल गया और आपके सामने तलवार खड़ी कर दिया, चलो ये जो है ये नारा लगाओ, ये बुत के सामने सर झुकाओ वरना तुम्हारी गर्दन उड़ा देंगे। तो अल्लाह ने कहा अगर जान बचाना है तो कर सकते हो जाहिरी तौर से, लेकिन दिल में वो कुफ्र का एहसास होना चाहिए, दिल में तौहीद का होना चाहिए। ना करो तो बड़ी अच्छी चीज है, जाओ गर्दन मार दो, मैं कभी बुत के सामने झुकने वाला नहीं, ये तो सबसे अच्छी बात है, लेकिन अगर जान बचाना चाहते हो तो रब्बुल इज्जत ने रुख्सत दे दी है कि जाओ कुफ्र कर लो, मगर तुम्हारा दिल तौहीद पर मुतमईन होना चाहिए। मैं आज सुन्नत की मुखालफत तो हो जा रही है मगर मैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मेरे तड़प रहा हूं, तो ये बहुत अहम चीज है मेरे भाइयों कि हमारा दिल उसका एहसास करता रहे और इसको जब सुनते रहे। और बहुत अहम चीज आखिरी कायदा जो कि आठवां सातवां कायदा है, जैसे ही मुसीबत खत्म हो, जैसे ही परेशानी खत्म हो, फौरन आ जाइए असल की तरफ, आ जाइए मजबूरी वाली नमाज मजबूरी तक, मजबूरी खत्म हो गई फिर वो मजबूरी वाली नमाज नहीं होनी चाहिए मेरे भाइयों। फर्ज है, लाजिम है, वाजिब है कि जब हालात नॉर्मल हो, जब हालात ठीक हो और जब वो मजबूरी ना रह जाए, हम अपने रब की नॉर्मल इबादत की तरफ लौट आए, ये लाजिम और जरूरी है। ऐसा नहीं कि आप किसी हादसे का शिकार हो गए थे और आप बैठ कर खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ पा रहे थे तो बैठ कर नमाज पढ़ने लगे, अब बैठ कर नमाज पढ़ने की आदत पड़ गई, सही हो गए तब भी बैठ कर नमाज पढ़ते हैं, ये नहीं चलता इस्लाम में। मजबूरी अल्लाह ने खत्म कर दी, अल्लाह का शुक्र अदा करो और आओ नॉर्मल हालात की तरफ। रब्बुल इज्जत से दुआ है कि रब्बुल इज्जत हमारी मजबूरियों को खत्म कर दे, ये मजबूरी वाली नमाज खत्म कर दे। ए अल्लाह अपनी रजा की नमाज हमको पढ़ने की तौफीक अता फरमा, ए अल्लाह हालात को सुधार दे, ए अल्लाह बीमारी वबा को हमसे खत्म कर दे, ए अल्लाह जब सब में खड़े होते हैं और तेरे नबी की सुन्नत की धज्जी जो है मजबूरन जो उड़ रही है हमसे, रब्बुल आजमी आलमीन तू जानता है कलेजे को दिल को कितनी तकलीफ होती है, रब्बुल आलमीन तेरे अस्माए हुस्ना और सिफात उलिया के जरिए सवाल करता हूँ, ए अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ कर दे, मैं जानता हूँ हमारे गुनाहों की वजह से मुसीबत आई है, रब्बुल आलमीन 1.5 साल 1.5 साल हो गए, कब तक ये मुसीबत रहेगी, या अल्लाह हमको माफ कर दे और इस मुसीबत को खत्म कर दे। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान करीम व नफानी व याकुम बिल आयाति व जिक्र हकीम इन्हु तआला जवाद करीम अलैकुम रहमतुल्लाह। الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم